So hello guys, welcome back to my channel. So today I will unbox Brusto Slim Battery Eraser. तो बेसिकली ये एक बैटरी इरेजर है। तो मैंने इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया, तो चलिए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं। सो मैं मार लेता हूँ कट। सो ये कर लेता है कट। सो ये मैंने बॉक्स ओपन कर चुका हूँ और चलिए अब निकालते हैं पैकेजिंग को। तो ये रहा हमारा ब्रूस्टो स्लिम बैटरी इरेजर। तो आप जैसा कि पैक देख सकते हैं, ये कुछ ब्रूस्टो स्लिम बैटरी ऑपरेटर इरेज़र लिखा हुआ है और कुछ इलेक्ट्रिक इरेज़र फंक्शन दिया हुआ है। और जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, टू साइज में मिलता है, एक छोटा वाला और एक बड़ी साइज में इरेज़र। और ये बैटरी से चलता है। और यहाँ पर प्राइस दिया हुआ है गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर 399 रुपीज़ लिखा हुआ है। तो चलिए अब सबको साइड करके बात करते हैं इस इरेज़र के बारे में। तो जैसा कि देख सकते हैं, पैकेजिंग काफ़ी अच्छे से की गई है और सील पैकेजिंग में आती है, कोई ओपन नहीं है। अभी हम इसे ओपन करेंगे। जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पर टू साइज़ दिया है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। सो मैं कर लेता हूँ ओपन इसको। सो मैंने कर लिया कट और ओपन करता हूँ। और ये काफ़ी टाइट पैकेजिंग है, काफ़ी सेफ पैकेजिंग है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं यहाँ से। और ये निकल गया हमारा ब्रूस्टो बैटरी इरेज़र। तो ये काफ़ी स्लिम है। एंड अब हम इसके रिफिल्स को भी निकाल लेते हैं बाहर। तो ये मैंने निकाल लिया रिफिल्स को बाहर और ये रहा हमारा रिफिल्स। तो गाइस, इसमें काफ़ी सारा रिफिल्स मिलते हैं हमको इसके साथ में। सो जैसे कि आप देख सकते हैं, काफ़ी सारा रिफिल्स है एंड इसका बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सही है। एंड ये थोड़ा सा गैप मुझको अच्छा नहीं लगा, बाकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सही है। एंड यहाँ पर बैटरी लगता है। तो चलिए इसे बैटरी इंसर्ट करके देख लेते हैं। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ 2 पेंसिल बैटरी का, जो कि AAA साइज़ का है। तो चलिए अब इसे इंसर्ट कर देते हैं अपने बैटरी इरेज़र में। तो सिंपली मैं इस बैटरी इरेज़र का कैप हटा के इसके अंदर दोनों बैटरी को इंसर्ट कर देता हूँ। तो सिंपली इसमें इंसर्ट हो जाता है। और अब मैं कैप को बंद कर दूँगा। तो ये हो गया बंद। अब ये बैटरी स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइस, हमारा बैटरी स्टार्ट हो चुका है। तो सिंपली इसमें हल्के से प्रेस करना है और ये स्टार्ट हो जाता है। तो चलिए अब इसको ट्राई करके देखते हैं कैसा इसका रिज़ल्ट आता है। तो मैं सिंपली ले रहा हूँ HB पेंसिल, जो कि 8 लाइन का है, और चारकोल पेंसिल एंड 10B पेंसिल। तो मैं सिंपली मीडियम प्रेशर का अप्लाई करते हुए सेट कर लेता हूँ। सो मैंने कर लिया सेट। अब बारी है 10B पेंसिल की। सो मैं इससे भी कर लेता हूँ मीडियम प्रेशर में सेट। एंड अब बारी है चारकोल पेंसिल की। तो मैंने इससे भी कर लिया हूँ सेट। सो अब मैं ले लेता हूँ कलर पेंसिल को और उससे भी मीडियम प्रेशर को अप्लाई करते हुए मैंने सेट कर लिया है। सो अब ये तो हो गया
अब बारी है चारकोल स्टिक की। गैस इसमें बहुत डस्ट और बहुत डार्क भी रहता है, तो देखते हैं इसका रिज़ल्ट कैसा आता है। सो मैं इससे भी मीडियम प्रेशर का अप्लाई करते हुए शेड कर लिया हूँ। एंड अब बारी है ट्राई करने की कि इरेजर कैसा वर्क कर रहा है। सो मैं ब्लेंड कर लेता हूँ इरेज करने से पहले। सो ये मैंने कर लिया ब्लेंड एंड चारकोल को भी। सो अब देखते हैं कैसा रिज़ल्ट आता है। सो ये रहा हमारा इरेज़र एंड इसको हम इरेज करके देख लेते हैं। गैस ये काफ़ी बारीक लाइन दे रहा है एंड काफ़ी डिटेल, तो ये काफ़ी सही लग रहा है। और इसका प्रेशर हल्का सा अप्लाई करने से ये इरेज हो जा रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। सो बहुत बारीक लाइन आ रहा है गाइस। इसका तो और एक छोटा वाला रिफ़िल है, उससे तो और बारीक आएगा, उसको भी ट्राई करके देख लेंगे हम। सो ये देखिए कुछ ऐसा रिज़ल्ट आया है। सो अब 10B पेंसिल में देख लेते हैं कैसा रिज़ल्ट आता है। एंड इसका भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट दे रहा है। सो एंड अब देखते हैं चारकोल पेंसिल, जो कि बहुत डार्क होता है। सो इसमें भी काफ़ी अच्छा आ रहा है। नॉर्मल इरेज़र से तो गाइस आप मिटा ही नहीं पाओगे इसको। सो ये मोटर के कारण से रोटेट होके ये इरेज़ करता है और काफ़ी सही इरेज़ कर रहा है अभी तक। सो अब देखते हैं इरेज़ करके। सो काफ़ी बारीक लाइन आ रहा है गाइस इससे, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब पॉइंट करके देख लेते हैं। देखिए गाइस, इसमें आप आई के जो बॉल रहता है, आई बॉल में आप काफ़ी अच्छी डिटेल कर सकते हैं एंड बारीक बारीक इससे डिटेल कर सकते हैं। इससे डिटेलिंग काफ़ी अच्छा आप कर सकते हैं गाइस। आपको अगर डिटेल वर्क पसंद है तो आप काफ़ी स्मूथली इससे डिटेल कर सकते हैं। एंड अब देख लेते हैं कलर पेंसिल में, और यहाँ भी बहुत अच्छे से इरेज हो रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि यहाँ मोटर के कारण से ये रोटेट होके काफ़ी अच्छा इरेज करता है। अब बारी है चारकोल स्टिक की, सॉरी। और वाह, इससे भी काफ़ी अच्छा इरेज हो रहा है। वाह, इससे भी काफ़ी अच्छा डॉट आ रहा है एंड हाईलाइट इससे भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा गाइस। इससे आप बेसिकली हाईलाइट बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है एंड 399 इसका प्राइस है, तो काफ़ी मुझको अच्छा लगा ये इरेज़र। तो देख सकते हैं काफ़ी सही है, ज़्यादा ख़त्म भी नहीं हुआ है इरेज, और काफ़ी सही है। अब देखते हैं छोटे वाले इरेज़र को लगा के रिफ़िल को। सो बेसिकली इसको इसके अंदर ऐसे डाल के फिर इसको प्रेस करके इसके अंदर ढुकाना है और ये लग गया। सो टाइट लग जाता है गाइस, और ये रोटेट होने लगेगा। सो अब देख लेते हैं इससे कैसा वर्क आता है, इससे हम कैसा वर्क कर सकते हैं। और ये इससे भी काफ़ी अच्छी लाइन आ रहा है, तो काफ़ी अच्छा ये भी है। इससे भी हम काफ़ी सही डिटेल कर सकते हैं। इससे छोटी छोटी जगहों में काफ़ी फाइन डिटेल कर सकते हैं। सो अब मैं फटाफट देख लेता हूँ सभी में करके, और 10B में भी काफ़ी सही आ रही है गाइस। इसमें काफ़ी सही, सभी में पेंसिल में भी काफ़ी सही, और चारकोल पेंसिल में काफ़ी अच्छा हो रहा है। तो
अब कर लेते हैं हम। देखिएगा इस कितना फाइन फाइन लाइन आ रहा है। सो काफ़ी फाइन लाइन आ रहा है। इसे हम चारकोल वर्क में काफ़ी डिटेल कर सकते हैं। काफ़ी डिटेल इरेज हो रहा है इससे। एंड अब कर लेते हैं कलर पेंसिल में इरेज, और इसमें भी काफ़ी अच्छा इरेज हो रहा है। एंड अब कर लेते हैं चारकोल स्टिक में, जो कि काफ़ी डार्क होता है एंड इसमें भी काफ़ी अच्छा इरेज हो रहा है। सो डॉट भी काफ़ी अच्छा लगा है और इससे हाईलाइट काफ़ी अच्छा इरेज कर सकते हैं। सो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इरेज होता है इससे। सो इसका काफ़ी अच्छा मुझको लगा है इन हैंड फील। और इसका ये जो बटन है ये भी काफ़ी धीरे से प्रेस करने से स्टार्ट हो जाता है, जो कि मुझको काफ़ी अच्छा लगा है। और यहाँ देख सकते हैं वर्क भी काफ़ी अच्छे से इरेज करता है। काफ़ी ग्रेफाइट एंड चारकोल में प्रॉपर बहुत अच्छे से इरेज कर सकता है। एंड आप देख सकते हैं, मैं क्लोज कर देता हूँ, आप देखिए कैसा डिटेल इरेज करता है। HP 10B एंड चारकोल पेंसिल में तो काफ़ी अच्छा इरेज किया है एंड चारकोल स्टिक में भी काफ़ी अच्छा किया है एंड पेंसिल में भी काफ़ी अच्छा किया है कलर पेंसिल में। एंड प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, 399 प्राइस है, काफ़ी ठीक प्रोडक्ट सा है। लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।